वेलकम बैक ऑन माई चैनल। आज मैं आपको बता रही हूँ कि हम हरे धनिए को लंबे समय तक कैसे घर में स्टोर करके रख सकते हैं। कई बार हमें मार्केट भी दूर पड़ती है जहाँ हम रोज़ मार्केट नहीं जा सकते, तो लगभग हमें दिक्कत आती है कोरिएंडर की। हमें हर एक सब्ज़ी में यूज़ होता है, जो हर एक डिश में यूज़ होता है, तो इसे स्टोर करके घर में कैसे रख सकते हैं। तो उसके मैं 2 तरीके आपको आज बताने वाली हूँ। सबसे पहला तरीका तो है कि आप कोरिएंडर की इस तरह से पत्तियाँ जो इस तरह से अकेली अकेली पत्तियों को इस तरह से निकाल लीजिए। इस तरह से अकेली पत्तियों को देखिए, पत्तियाँ निकाल ली मैंने। तो जहाँ पर मैंने पहले से पत्तियाँ निकाल के जी रख ली है, इतनी हम थोड़ी और निकाल लेंगे। और इसे हमें चाहिए एक स्टोर करने के लिए जो एक कंटेनर, एयर टाइट कंटेनर होना चाहिए चूड़ियों वाला। तो ये चाहिए हमें, और हमें 2 से 3 नैपकिन चाहिए। लगभग हमें 2 ही चाहिए। आप अखबार पेपर जो भी घर में मौजूद हो यूज़ कर सकते हो। तो मैंने पत्तियाँ ले ली है, निकाल लिया। मैं कंटेनर लूँगी। इस कंटेनर में मैं ये नैपकिन पेपर है, ये नीचे बिछा लूँगी। अभी हो सके आप नीचे थोड़ा फट रहा है जो, आप नीचे से दूरा तीरा करके इस तरह से साइड से, चाहे तो आप इस तरह से भी रख सकते हो। हमें नीचे बस पर्थ पे ही बिछाना है, तो इस तरह से रख लीजिए। मेरे पास जहाँ पर मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ, आपको ज़्यादा धनिया स्टोर करके रखना है कोरिएंडर, तो आप बड़ा कंटेनर ले लीजिए। तो इसमें हम धनिया डाल देंगे। इस तरह से पत्तियाँ हमने निकाली है जो, और इसके ऊपर हम एक नैपकिन और लगा देंगे। आप चाहे तो टिश्यू पेपर जो भी हमारे, और फिर इसको इस तरह से ढक्कन लगा देंगे इस तरह से। तो देखिए, इसको हम 5 से 6 दिनों तक फ्रिज में रख सकते हैं और जो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और मैं दूसरा मेथड आपको बता दूं कि आप जब भी बाज़ार से धनिया खरीदो, अगर आपने स्टोर करके रखना हो घर में, तो आप इस तरह से जो तनियों वाला जिसकी रूट्स हों साथ में, वो ले लीजिए। तो जी देखिए, सभी धनिया की मैंने बाज़ार से लिया है मार्केट से, तो इसकी रूट्स हैं जो साथ ही हैं। तो इस तरह से हम धनिया सारा नहीं रखेंगे। तो हमें ये हमारा सेकंड मेथड है, जिसके ज़रिए हम धनिया को फ्रेश रख सकते हैं। तो मैं ये तनियों वाला धनिया ले लूँगी। और जहाँ पर मुझे एक कांच के बोतल या फिर कोई भी आपके पास जग हो, जार हो कांच का, या गिलास हो, तो वो ले लीजिए। तो मैंने कांच का ये गिलास ले लिया, सिर्फ आपको दिखाने के लिए इतना सा लिया है। आपने धनिया स्टोर करके रखना है तो आप ज़्यादा ले लीजिए, बड़ा बर्तन कांच का। इन दोनों मेथड से हम धनिया को काफ़ी समय तक फ्रेश रख सकते हैं। तो अब हमें जहाँ पर नमक की ज़रूरत पड़ेगी, हम इसमें इतना सा नमक डाल देंगे पानी में। और फिर ये सारी जो तनियों वाला धनिया है, इसकी जड़ें साथ होनी चाहिए, पानी में डूबी होनी चाहिए, वाटर में इसकी जड़ें। तो इस तरह से इसको पानी में रख देंगे। तो देखिए, तो आप इसको 5 से 6 दिनों के लिए, लगभग 1 हफ्ते के लिए स्टोर करके रख सकते हो। ये इसी तरह से रहेगा। मैं आपको दिखा भी दूंगी वीडियो बना के 5 से 6 दिनों तक, यहीं पर इसी गिलास में और इसी तरह से होगा। तो आप इसी तरह से रख सकते हो इसको। तो ग्रीन, ये बिल्कुल ग्रीन ग्रीन ही रहेगा, बिल्कुल फ्रेश रहेगा। आप चाहे अपनी रसोई में, किचन में इसी तरह के रख सकते हो, डेकोरेशन की डेकोरेशन हो जाएगी और ये बिल्कुल फ्रेश रहेगा। रोज़ आप फ्रेश धनिया तोड़ के इस तरह से तो सब्जी में डाल सकते हो। अब बड़ा बर्तन ले लीजिए, बड़ा जग ले लीजिए, लेकिन लीजिए आप लंबाई वाला बर्तन, कोई बाउल वगैरह या कुछ ना लीजिए। आप इस तरह की बोतल जहाँ फिर कोई जग ऐसा लीजिए बर्तन, जिसमें ये थोड़ा सा इसकी जो रूट्स हैं वो थोड़ी सी पानी में डूब जाएं। उस पानी और नमक को थोड़ा ऑब्जर्व करेंगे इसके रूट्स, तो ये फ्रेश रहेगा, ग्रोथ करेगा थोड़ी। तो आई होप आपको ये दोनों मेथड अच्छे लगे होंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक तो कर देना यार।
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और मुझे सपोर्ट करना मेरे चैनल को, ताकि मैं आपके लिए और भी नई नई टिप्स किचन की और रेसिपीज़ लेके आ सकूं। बाय बाय, टेक केयर।